सीसी क्या है? आइए जानते हैं। सीसी यह बताता है कि कितना फ्यूल और एयर का उपयोग किया गया पावर जनरेट करने में। आसान शब्दों में कहें तो सीसी बताता है कि इंजन कितना बड़ा है, जिसका मतलब है कि जितना बड़ा इंजन होगा उतना ही अधिक फ्यूल कंज्यूम होगा। इसका मतलब माइलेज सीसी पर डिपेंड करता है। अधिक सीसी कम माइलेज। इसीलिए कम सीसी वाली बाइक इंजन ज्यादा माइलेज देगी। यदि दो बाइकों की सीसी समान है तो माइलेज भी अलग अलग हो सकता है, क्योंकि दोनों का टॉर्क पावर अलग अलग है। यह टॉर्क पावर वीडियो में समझ आएगा।